ये ट्रेन बिना ड्राइवर के काफी समय तक चलती रही। अब ये कोई मैजिक नहीं है, ये एक हादसा है क्योंकि होते होते बच गया। भैया हुआ कुछ ऐसा था कि भारत की राजधानी एक्सप्रेस काफी यात्रियों के साथ यात्रा कर रही थी। ड्राइवर को ट्रेन में कुछ खराबी नजर आई तो ड्राइवर ने ट्रेन को रत्नागिरी स्टेशन पे रोक करके उसको चेक करने लगा। इस हड़बड़ी में उसने ब्रेक नहीं मारे और सबसे बड़ी गलती तो ये हो गई कि वो एरिया भी एक ढलान वाला एरिया था। फिर जब टेक्नीशियंस ट्रेन की बोगी को एकदम पीछे से चेक कर रहे थे तब ट्रेन आगे बढ़ गई और उन्होंने सोचा कि तुरंत ही ट्रेन के इमरजेंसी सिस्टम में पहुंच के इमरजेंसी ब्रेक लगा दिया जाए, लेकिन ट्रेन की रफ्तार इतनी हो चुकी थी उतने टाइम में कि अगर इमरजेंसी ब्रेक लगाई जाती तो ट्रेन पटरी से उतर भी सकती थी। इसी वजह से ड्राइवर ने तुरंत रेलवे कर्मचारियों को इसकी सूचना दी और कि सभी रेलवे के अधिकारी अगला रूट खाली करवा के वहाँ पे आने जाने वाली ट्रेनों को बंद करवाएं ताकि कोई बड़ा हादसा ना हो। लेकिन लोगों को इस खतरे का आभास ही नहीं था। इस खतरे से अनजान लोग ट्रेन में मस्ती करते हुए जा रहे थे और जब थोड़ी आगे चढ़ाई आ गई तब ट्रेन को एनर्जी ना मिलने के कारण ट्रेन रुक गई वहीं पे और इस कारण से बड़ा हादसा होने से बच गया।